أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میری پیاری شہزادی بہنوں کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ کہ ہم سورہ آل عمران کے آلموسٹ اینڈ پر پہنچ گئے ہیں, اور یہ دو صورتیں جن کو دو نور کہا گیا ہے یہ آلموسٹ آپ کی زندگی میں کمپلیٹ ہوں گی کہ آپ نے ان کو پڑھا, ان کو سمجھنے کی کوشش کی. اللہ تعالیٰ کرے کہ ہم اس پر عمل بھی کریں, جو جو سبق ہم اس سے سیکھتے ہیں اس کو اپنی زندگی میں لانے کی کوشش کریں. جب ہمارے دل کے اندر یہ تڑپ ہوتی ہے نا کہ اللہ تعالیٰ جو بھی ہم قرآن سے سیکھ رہے ہیں اس کو ہماری عمل میں لیا, تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان نیکیوں کے دروازے بھی کھول دیتا ہے. اللہ تعالیٰ دلوں کی تڑپ اور دلوں کی نیتیں دیکھتا ہے. یہ بات ہم کو یاد رکھنی چاہیے کہ کہانی شروع دل سے ہوتی ہے. جس دل کے اندر یہ ایمان کا شعلہ بھڑکتا ہے نا, وہاں پر نور ہوتا ہی ہوتا ہے. تو انشاءاللہ باذن اللہ اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتے رہیں. چلیں آج کا سبق شروع کرتے ہیں. نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم, اما بعد, فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. ربنا زدنا علما, اللہم وفقنا لما تحب و ترضا, اللہم فقہنا فی الدین, آمین. چلیے شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا, بے شک. میں نے آپ کو بتایا کہ انا کا مطلب بے شک ہی ہوگا سارے قرآن میں. الذین, وہ لوگ, یہ بھی بہت دفعہ آتا ہے اور آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ الذین کا کیا مطلب ہے. وہ لوگ, تولو, جو منہ موڑ گئے, واو لام یا سے ہے, جو منہ موڑ گئے, منکم, تم میں سے, من اور کم, من حرف ہے حرف جر اور کم ضمیر ہے, من کم تم میں سے, یوم, جس دن, یوم کا تو آپ کو پتا ہے نا, یوم یوم الجمعہ ہم کہتے ہیں, تو دن, جس دن, التقا, آمنے سامنے ہوئی, لام قاف یا سے ہے. جیسے ہم ملاقات کرنا نہیں کہتے, تو ملاقات میں کیا ہوتا ہے, آمنے سامنے ہوتا ہے نا, تو آمنے سامنے ہوئی, الجمعانی, دو جماعتیں. آپ جماعت کہتے ہیں نا, تو یہ جمعانی جیم میم عین سے ہے, دو جماعتیں. انما, بے شک, استزلہم, پھسلا دیا تھا ان کو, ظالم لام سے ہے, استزلہم, پھسلا دیا تھا ان کو, الشیطان, شیطان نے. اب میں نے آپ کو بتایا کہ کسی بھی اسم کے آخر میں اگر یہ فت دمہ لگی ہو, پیش لگی ہو, تو وہ ڈوئر ہوتا ہے, وہ کام کرنے والا ہوتا ہے, فائل ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا. تو الشیطانو, کس نے پھسلایا تھا ان کو, شیطان نے, ببعدی, ساتھ بعد کے, ماں کسبو, جو انہوں نے کمائی کی. کسب تو پتہ ہے نا آپ کو, ہم اردو میں یوز کرتے ہیں کسب, کاف سین با سے, کمائی. ولقد, اور البتہ, تحقیق, عفا, معاف کر دیا, عین فا واو سے ہے, اللہ, اب یہ دیکھیں, اللہ, اللہ کے نام کے آخر میں یہ دمہ لگی ہوئی ہے, پیش لگی ہوئی ہے, اس کا مطلب ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کرنے والے ہیں. تو معاف کر دیا کس نے, اللہ نے, عنہم, ان کو, انا, بے شک, اللہ, بے شک اللہ تعالیٰ, غفور, بخشنے والا ہے, حلیم, بردبار ہے. اب یہاں پر اللہ تعالیٰ مغفرت کر رہے ہیں اور حلیم ہے, تو پھر اللہ کے نام کے اوپر پیش کیوں نہیں لگی ہوئی, کیونکہ اس سے پہلے انا آ گیا ہے. تو انا اپنے بعد میں آنے والے اسم کو نصب دے دیتا ہے, یعنی زبر دے دیتا ہے, چاہے وہ ڈوئر بھی کیوں نہ ہو, ٹھیک ہے. چلے سن لے, کوئی بات نہیں, سمجھ آئی یا نہ آئی, لیکن انشاءاللہ بائی دا ٹائم یو آر گوئنگ ٹو فنش قرآن یو ول نو. گرامر پڑھنے سے بہت سارے فائدے ہو جاتے ہیں.
और ग्रामर कोई इतनी डेडली चीज़ नहीं है कि जिसका नाम सुन के बंदा कांपने लग जाए, औरतों के औरतें कांपने लग जाती हैं, लेकिन ये इतने मज़े की चीज़ है जो इतने सारे राज खोल देती है आपके ऊपर और आपको बहुत सारी बातें समझ आती हैं। चलिए आप इसकी रनिंग ट्रांसलेशन देखते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं, तुम में से जिन लोगों ने उस दिन पीठ दिखाई यानी मुंह मोड़ गए जिस दिन दोनों जमातों की आपस में मुठभेड़ हुई थी, ये लोग अपने करतूतों के बाद शैतान के फिसलाने में आ गए, लेकिन यकीन जानो कि अल्लाह ताला ने उन्हें माफ़ कर दिया। अल्लाह ताला बख्शने वाला और तहम्मुल वाला है। अब ये सारी बातें पीछे भी आपने क्या पढ़ा था, जंगे ओहद की बात पढ़ रहे थे ना, और जंगे ओहद में मुश्किल का वक्त अल्लाह ताला ने क्यों लाया था, वो शिकस्त जो अचानक हो गई थी उनको, ताकि ईमान वालों का और मुनाफिकों का हाल खुल जाए। हर सिचुएशन में कोई ना कोई फ़ायदा होता है। मुसलमानों को ये फ़ायदा हो गया कि मुसलमानों को पता चल गया कि कौन ईमान वाले हैं और कौन मुनाफिक हैं। अब क्या हुआ कि वो जो दर्रे के ऊपर से जिन मुसलमानों को खड़ा किया था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि हमें परिंदे भी उचक के ले जाएं, आपने इधर से नहीं हिलना जब तक मैं आपको ना कहूँ, लेकिन जब उन्होंने देखा कि मुसलमान जंग जीत रहे हैं तो उन्होंने कहा कि अब तो रुकने का कोई फ़ायदा ही नहीं है। वो देखो नीचे वो शील्ड अपनी छोड़ गया, तलवार छोड़ गया, घोड़ा छोड़ गया और काफिर भाग रहे हैं, तो चले जाके तो हम वो चीज़ें पकड़ लेते हैं। लेकिन वो एक बहुत बड़ा हुक्म था रसूल अल्लाह का और उन लोगों ने वो दर्रा छोड़ा, और उसकी वजह से क्या हुआ कि पीछे से खालिद बिन वलीद उस वक्त मुसलमान नहीं थे, वो पीछे से आए और उन्होंने उसी दर्रे के थ्रू उसमें से गुजर कर पीछे से अटैक कर दिया मुसलमानों के ऊपर। तो जब मुसलमानों के ऊपर हमला किया तो मुसलमान घबरा गए और उनको समझ ही नहीं आ रही थी कि वो क्या करें। जैसे होता है ना, एक ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि भेड़ चाल सी हो जाती है, नहीं समझ आती कि किधर। उस वक्त में बहुत सारे स्ट्रॉन्ग ईमान वाले भी मैदान जंग से भागे। आपको पता है कि मैदान जंग से भागना कबीरा गुनाह है, ठीक है ना। हदीस से पता चलता है कि जो कबीरा गुनाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया उनमें से एक ही है कि मैदान जंग में से भागा जाए। लेकिन ये एक ऐसी सिचुएशन हुई जिसमें बड़े स्ट्रॉन्ग ईमान वाले लोग भी भागे मैदान जंग से। इस तरह का वहाँ पर भगदड़ मच गई थी। उस पर अल्लाह सुबहाना ताला कहते हैं कि वो भगदड़ शैतान की तरफ से थी। अब ये बेबाग दिमाग का सब का क्या मतलब है कि उनकी कमाई के बायस कि वो जो दर्रा उन्होंने छोड़ा था उसकी वजह से ये इतनी बड़ी मुश्किल पड़ गई और सारे असल ईमान वाले मुसलमान भी मैदान जंग से भागे। और लेकिन अल्लाह ताला ने उनके बारे में क्या कहा, वलकद अफ़ल्लाहु अन्हुम, अलबत्ता तहकीक अल्लाह ताला ने उनको माफ़ कर दिया। अब आप मुझे बताएं कि क्यों माफ़ किया, किस लिए माफ़ किया? उनके दिलों के ऊपर बात आई है कि दिल में ईमान था जिसको अल्लाह ताला जानता है, तो उनसे ये गुनाह हुआ भी, ये गलती हुई भी उस हीट ऑफ द मोमेंट में, ऐसी भगदड़ में, तो अल्लाह सुबहानहु ताला ने उनको माफ़ कर दिया। बेशक अल्लाह ताला बहुत बख्शने वाला यानी गलतियों को ढांपने वाला और उन गलतियों के नतीजे में जो सज़ा मिलनी थी उससे बचाने वाला और हिल्म वाला है, अपने गुस्से को रोक कर रखने वाला है। हलीम का क्या मतलब होता है? हिल्म किसको कहते हैं? कि जब इंतहाई गुस्सा आया हो तब भी उसको रोक कर रखना। तो अल्लाह सुबहान व तआला ने उस वक्त में उनको माफ़ कर दिया। अब ये जो जब ये सारे मुसलमान भागे मैदान जंग से, उस दौरान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सिर्फ 13 या 14 मुसलमान रह गए थे, जिनमें 7 महाजरीन थे और 7 अंसार। सहाबा ने भरपूर तरीके से मुदाफियत की और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्रोटेक्शन की और लड़े उनके साथ। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ख्मी हुए और कुफार ने आपके किर्द घेरा डाल दिया, तो उस दौरान 2 सहाबा जो थे, सैयदना साद बिन अबी वक़ास रदी अल्लाह अन्हु और सैयदना तलहा बिन उबैदिल्ला रदी अल्लाह अन्हु, उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान की हिफाजत के लिए ऐसा नमूना पेश किया जिसकी मिसाल नहीं मिलती। चुनाचे सैयदना अली रदी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मैंने साद बिन अबी वक़ास रदी अल्लाह तआला अन्हु के बाद फिर किसी के लिए ये नहीं देखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर अपने माँ बाप के फिदा होने की बात की हो। क्योंकि ग़ज़वा उहद के दिन जब सैयदना साद रदिल्लाह तआला कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे, तीर मारो मेरे माँ बाप तुम पर फिदा हों, ये बुखारी की रिवायत है।
तो सैयदना तलहा रदी अल्लाह तआला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने खड़े हो गए। आप भी माहिर तीरंदाज थे, जो कोई पास से गुजरता रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते अपने तीर तलहा के हवाले कर दो। फिर एक वक्त ऐसा आया कि काफिरों के तीर रोकने के लिए सैयदना तलहा रदी अल्लाह तआला के पास कोई चीज़ ना थी, तो अपना बाजू आगे कर दिया और सब तीर उसी पर बर्दाश्त करते रहे, हत्ता कि एक बाजू शल हो गया तो दूसरा आगे कर दिया। चुनाचे कैस बिन अबी हिजाम हाजिम कहते हैं कि मैंने तलहा रदी अल्लाह तआला को वो बाजू देखा जिससे उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बचाया था, वो बिल्कुल काम नहीं कर रहा था। अब आप ज़रा जस्ट इमेजिन कि सहाबा की कुर्बानियाँ कितनी बड़ी हैं। जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ना कि मेरे सहाबा को बुरा भला ना कहना कि तुम अगर ओहद के पहाड़ के बराबर भी सोना खर्च कर दो तो उनके एक मुद के बराबर भी तुम नहीं कर सकते। यानी वो छोटे से पैमाने में जो उन्होंने कोशिश की, जो कुर्बानी दी, जो सदका किया, उसके बराबर तुम्हारा ओहद के पहाड़ बराबर सोना खर्च करना भी नहीं होगा। इस वक्त में हज़रत उस्मान रदी अल्लाह ताला अन्हु भी उन लोगों में से थे जिन्होंने राह फरार इख्तियार की थी। वो उसी ग्रुप के बीच में, जैसे एक भगदड़ मच जाती है ना, लोग जिस तरफ भाग रहे होते हैं, तो हज़रत उस्मान रदी अल्लाह ताला भी वहाँ से चले गए थे। लेकिन उसके बाद ये आयत नाजिल हो गई और अब जो शिया लोग होते हैं वो हज़रत उस्मान रदी अल्लाह ताला पर तान करते हैं कि हज़रत उस्मान क्यों भागे थे वहाँ से। हालांकि अल्लाह सुबह और हज़रत उस्मान रदी अल्लाह ताला ख़ुद लोगों से कहा करते थे कि जब अल्लाह ताला ने मुझे माफ़ कर दिया तो तुम्हारे कहने की बात नहीं रह गई। लिहाजा जब अल्लाह सुबहान तआला किसी चीज़ का फ़ैसला कर देते हैं तो उसके आगे नहीं बोला करते। और सहाबा कराम रदियल्लाहु अन्हुम के बारे में हम कुछ नहीं कह सकते, उनका मामला अल्लाह ताला के साथ है। हमारे लिए वो इंतहाई मोहतरम हैं और हम उनके ज़िंदगी के ऐसे मामलात पर कोई बात करके ख़ुद गुनाहगार नहीं हो सकते कि ये ना हो कि हमारे अमाल नाऊदबिल्ला अल्लाह ताला महफूज रखे बर्बाद हो जाएं अगर हम किसी के ऊपर, सहाबा कराम में से किसी के ऊपर तान करें। तो ये वो वक्त ऐसा था, अल्लाह सुबहान ताला जो भी सिचुएशन क्रिएट करते हैं उसका कोई ना कोई फ़ायदा होता है। मुसलमानों को क्या फ़ायदा हुआ कि उनके दिलों की पाकी हो गई, उनके दिल में अल्लाह सुबहान ताला पे तवक्कुल और अल्लाह ताला के ऊपर यकीन में इजाफ़ा हो गया और वो लोग जो बुरे थे वो सामने आ गए। उन्होंने अपने मुंह से अपनी बुराई को जाहिर कर दिया और अलहदा अलहदा हो गया, हक और बातिल अलहदा अलहदा हो गया। और बहुत सारी सिचुएशंस हमारी ज़िंदगी में भी आती हैं जो हमें बहुत नागवार गुजरती हैं, लेकिन उसमें हमें दोस्त दुश्मन की पहचान हो जाती है। उस जगह पता चल जाता है कि कौन हमारा सच्चा दोस्त है और किसके दिल में हमारे लिए बोझ है। और ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी रहमत है कि ऐसे पता चल जाए, वरना तो इंसान छुपे छुपे में ही बहुत सारे नुकसान उठाता रहता है। तो हर हाल में हमको अल्लाह सुब्हान व तआला का शुक्र अदा करना चाहिए। जो चीज़ हमको नहीं भी समझ आ रही, जैसे सूरतुल कहफ में जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा है, उसमें खदर ने उनको कितनी बातें बाद में बताई कि जो बज़ाहिर आंखों से देखने में कुछ और नज़र आ रही थी कि एक बच्चा मार दिया, एक कश्ती में सुराख कर दिया और एक दीवार को बना दिया, तो नहीं समझ आई बज़ाहिर कि इसमें क्या हिकमत हो सकती है। लेकिन जब उन्होंने बताया कि जो दीवार जो है वो यतीमों की थी और अभी वो अगर खुल जाती तो उनका ख़जाना नज़र आ जाता, लोग ले लेते, अब ये बड़े होंगे तो ख़ुद निकालेंगे, और कश्ती में सुराख इसलिए किया कि गासिब जो था हाकिम वो हर नई कश्ती को गसब कर रहा था, और इनकी कश्ती नई थी, इन्होंने बड़ी मजदूरी से बनाई थी, तो उसमें थोड़ा सा मैंने ऐब पैदा कर दिया, तो वो ऐब वाली कश्ती नहीं लेता था, यानी जिसमें कोई फॉल्ट होती थी या कोई यानी उसका टूट फूट हुई होती थी वो नहीं लेता था। तो वो उसने हुक्मरान ने छोड़ दी वो कश्ती और ये बच गए, वरना तो पूरी की पूरी कमाई इनकी उधर चली जाती। और जो बच्चा मारा तो वो इसलिए कि वो बच्चा बड़ा होकर वो नेक माँ बाप थे, उनके लिए मुसीबत और कुफर का सबब बनता, तो अल्लाह सुबहान तआला ने उसकी जगह दूसरी औलाद उनको दी जो उससे बेहतर थी। तो सुबहान अल्लाह, मोमिन को अल्लाह सुबहान तआला के ऊपर पक्का पक्का यकीन होना चाहिए।
और रसूल अल्लाह सल्लम की हदीस के मुताबिक कि क्या ही खूबसूरत मामला है मोमिन का, और ये मोमिन के अलावा और किसी के साथ नहीं होता कि जब उसके ऊपर मुसीबत आती है तो वो सब्र करता है और अजर पाता है, और जब उसको कोई चीज़ मिलती है तो वो शुक्र करता है और अजर पाता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, ये वाकया था तो बहुत ही दुख देने वाला, क्योंकि इसमें मुसलमानों को शिकस्त का सामना देखना पड़ा। फतह के बाद ऑलमोस्ट जीतने लगे थे लेकिन शिकस्त होने लगी, और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत की खबर मशहूर हो गई, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दांत शहीद हुए, वो ज़ख्मी हुए, और ये चीज़ें, और बहुत सारे मुसलमानों को शहादत मिली। तो इस नुकसान की वजह से मुसलमानों के दिल बहुत टूटे हुए थे, लेकिन अल्लाह सुबहान व तआला ने उसी सिचुएशन से बहुत सारी खैर भी निकाली। आगे जाके और भी बातें अल्लाह सुबहान व तआला इसी वाक़े के बारे में बताएंगे और हम उनको डिस्कस करेंगे, लेकिन हमारे समझने की बात यही है कि हर हाल में हमने अल्हम्दुलिल्लाह ही कहना है। मुश्किल का वक्त आए अल्हम्दुलिल्लाह ला कुल्ल हाल, और शुक्र का वक्त आए तो अल्हम्दुलिल्लाह लदी बिनअमती ही ततिम्मु सालिहात, कि अल्लाह ही की तारीफ़ है जिसकी रहमत से हर नेक काम तकमील पाते हैं। ठीक है ना, चलें मेरी प्यारी बहनों, अगली दफ़ा तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।